ಅನುದಿನಾ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ ಯೆಸ್ ಸರ್ ಯೆಸ್ ಟೀಚರ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮ್ಯಾಮ್ Hello dear children, I heartily welcome you in the Samveda e-class. It's happy to see you again. Let us move to the class. Today we are learning the lesson of class 4, that is the household articles. My topic is vowels, subject English, part 4. Myself Tahira Sayed, working in Government Urdu Higher Primary School, Idapnur. Okay. In today's session, we will learn the alphabets family, then vowels, examples of vowels, then at last we'll solve some of textual exercises. Okay, let us meet to the alphabet family. This is called alphabet family. Okay, the siblings of this family are A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Okay. Let's count these letters. Okay. Do you know how many letters are there? Very good. There are 26 letters in English alphabet. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, and 26. Dear children, there are 26 letters in English alphabet. So, here some letters are highlighted. Do you know what are they? They are A, E, I, O, U. These highlighted letters are called as vowels. Okay. Among 26 alphabets, the 5 letters A, E, I, O, U are called as vowels. Okay. What are they? They are A, E, I, O, U. Can you repeat once again? Very good. They are A, E, I, O, and U. Okay. Remaining 21 letters. If we took 5 vowels, then they remain 21 letters. They are called as consonants. Okay. The consonants are B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, and Z. After removing the 5 vowels, the remaining 21 letters are called as consonants. Shall we read it once again? B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, and Z. Okay. Dear children, let's repeat vowels once again. The vowels are A, E, I, O, and U. Okay. You have to write down the 5 vowels in your notebook. Dear children, let's repeat vowels once again. A, E, I, O, and U. Can you repeat once again? Very good. A, E, I, O, and U. These 5 siblings from alphabet family are called as vowels. Okay. Let's sing a small rhyme. Are you ready? Okay. The vowels of the alphabet, I know them all by name. Vowels of the alphabet, I know them all by name. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, I know them all by name.
vowels of the alphabet. I know them all by name. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. I know them all by name. Okay. Can you repeat once again the vowels? A, E, I, O, N, U. You have to remember these vowels. Okay. Dear children, have you note down those words in your book, those letters? Those letters are A, E, I, O, N, U. Okay. The five vowels are A, E, I, O, N, U. Okay. So, here are some of examples using A, E, I, O, N, U. So, we can make small words by using vowels. Okay. For example, B and T don't give any meaning. If we put A in between B and T, it become as BAT, bad. Got it? BAT, bad. Here we used E, SET, set. FIT, fit. GOT, got. CUT, cut. So, let us repeat these examples, and also you have to write down these words in your notebook. Okay. See, while using A, we can make BAT bat, FAT fat, CAT cat, MAT mat, even n number of words we can make with the help of A, by adding A in between two words. Likewise, here E is used to make words. For example, SET, set, MET, met. If we put here B, it will become as BET, bet. If we put here W, it will become WET, wet. Okay? By using E, we can make such type of words. Next, I. The third letter of vowel is I. That is FIT, fit, KIT, kit. Can you tell me any more? Okay, very good. LIT, lit. Good. Next. SIT, sit. Very good. We can make lot of words. Okay. By using O, we can make GOT, got. NOT, not. Then, very good. POT, pot. Good. We can make so many words by using O also. Likewise, CUT, cut. BUT, but, NUT, nut. Sometimes the U gives sound of A. Sometimes it gives the sound of U. Likewise, PUT, put. We don't read PUT as put. We read it as put. There it's U changes its sound. Here we can read CUT, cut, BUT, but, NUT, nut. Likewise, we can make more examples from these letters. It is such an easy way to enrich our vocabulary. With the help of vowels, we can make more words. Even if there would be no possibility of using vowels, agar vowels English mein nahi hote, to hum zyada alfaz nahi bana sakte the. To pyare bachcho, vowels ki madad se, A, E, I, O, U, vowels ki madad se, हम बहुत सारे अल्फाज बना सकते हैं. और इंग्लिश की वोकैबुलरी जो है, ज़खीरे अल्फाज दुनिया में सबसे ज़्यादा रिच, सबसे ज़्यादा अल्फाज जो है इंग्लिश में पाए जाते हैं, वो अगर पॉसिबल नहीं होता, अगर ये फाइव लेटर्स ए, ई, आई, ओ, यू, अगर ये पांच लेटर्स नहीं होते, तो इंग्लिश की वोकैबुलरी उतनी रिच नहीं बन सकती थी. तो इन वॉवल्स की मदद से दे प्ले अ प्रोमिनेंट रोल इन मेकिंग इंग्लिश वोकैबुलरी रिच. वो बहुत नुमाया किरदार अदा करते हैं. जो पांच लेटर्स हैं ए, ई, आई, ओ, यू, इनकी मदद से बहुत सारे अल्फाज बनाए जा सकते हैं. जैसे कि हम उर्दू में वॉवल्स को हर्फ इल्लत कहते हैं, इंग्लिश में इन्हें वॉवल्स कहा जाता है. आपने हर्फ तहजी में पढ़ा होगा अलीफ, वाव और ई, तो ये तीन जो है हर्फ इल्लत कहलाते हैं. इसी तरह इंग्लिश के 26 अल्फाबेट्स में कुल पांच वॉवल्स पाए जाते हैं. दे आर ए, ई, आई, ओ, एन, यू. ओके डियर चिल्ड्रन, देर आर टू टाइप्स ऑफ वॉवल्स. वॉवल्स के
दो अज्जा हैं जो के शॉर्ट वॉवेल्स, जिन्हें जल्दी प्रोनाउंस किया जाता है, जल्दी तलफ्फुज़ इनका किया जाता है झट से, जैसे कि ए, ई, आई, ओ और यू, दे आर कॉल्ड एज शॉर्ट वॉवेल्स। जो अल्फाज झट से, जिन अल्फाज में इनकी आवाज झट से अदा होती है, उन्हें शॉर्ट वॉवेल्स कहा जाता है। जहां पर इन्हें खींच के पढ़ा जाता है, जैसे कि ई, ई, ऊ, ऐसे साउंड्स देते हैं लॉन्ग वर्ड्स। लॉन्ग वॉवेल्स आर, दे आर रेड बाय स्ट्रेचिंग देम, दे आर रेड फॉर टेकिंग सम टाइम। लाइकवाइज बीट, सीट, जो अल्फाज हम कुछ देर तक के लिए खींच कर पढ़ते हैं, उन्हें लॉन्ग वॉवेल्स कहा जाता है। जहां पर झट से इनकी अदायगी वॉवेल्स की होती है, वो शॉर्ट वॉवेल्स कहलाते हैं। लेट अस सी सम ऑफ एग्जांपल्स। यू कैन सी ऑन पेज नंबर 5, देर आर सम एग्जांपल्स ऑफ शॉर्ट एंड लॉन्ग वॉवेल्स। दीज आर कॉल्ड शॉर्ट वॉवेल्स एंड दीज लेटर्स, दे आर कॉल्ड एज लॉन्ग वॉवेल्स। एफ आई एल एल, किस तरह पढ़ेंगे हम इसे? फिल, जो कि जल्दी से अदा हो जाता है। एफ ई ई एल, फील, ओके, दिस इज कॉल्ड फील, यानी महसूस करना। एस एल आई पी, स्लिप, ओके, एस एल ई ई पी, स्लीप। एफ आई टी, फिट, एफ ई ई टी, फीट, ओके। नेक्स्ट डी आई पी, डिप, डी ई ई पी, डीप। बी आई टी, बिट, बी ई ए टी, बीट। डब्ल्यू आई एल एल, विल, डब्ल्यू एच ई ई एल, व्हील। पी यू एल एल, पुल, पी ओ ओ एल, पूल। एस एच आई पी, शिप, एस एच ई ई पी, शीप। एफ यू एल एल, फुल, एफ ओ ओ एल, फूल। सफा नंबर 5 में आपकी इंग्लिश की जो दरसी किताब है, उसमें दिए गए अल्फाज हैं, आप पेज नंबर 5 ओपन करके देख सकते हैं, वहां पे शॉर्ट एंड लॉन्ग वॉवेल्स का डिफरेंस बताया गया है। सो डियर स्टूडेंट्स, राइट डाउन दीज वर्ड्स इन योर नोटबुक, ओके। आई होप यू हैव रिटन दीज वर्ड्स, सो रिपीट इट विथ मी। फिल, फील, स्लिप, स्लीप, फिट, फीट, ओके, डिप, डीप, बिट, बीट, देन विल, व्हील, पुल, पूल, शिप, शीप, फुल, फूल। राइट दीज वर्ड्स, मेमोराइज देम एंड ट्राई टू मेक सम मोर वर्ड्स लाइक दिस, ओके। नाउ वी कैन सी द मीनिंग्स डिफरेंट दीज वर्ड्स, दिस शॉर्ट वॉवेल एंड लॉन्ग वॉवेल, दो बोथ द वर्ड्स हैव डिफरेंट मीनिंग्स। लेट अस कम टू नो द मीनिंग्स। एफ आई एल एल, फिल, याने भरना, पानी डालना या भरना, भर देना। फील याने महसूस करना, जैसे कि हम अपने एहसासात को महसूस करते हैं, जैसे कि गमगीन होना, खुश होना, फ्रस्ट्रेटेड यानी घबराना, गुस्सा होना, परेशान होना, ऐसे बहुत सारे अल्फाज, एक्साइटेड, ताज्जुब होना, डर जाना, सरप्राइज होना, बेवकूफ़ी दिखाना, सिली। तो ऐसे जो अलग अलग हमारे पास जो फीलिंग्स, हमारे एहसासात हैं, उनको महसूस हम करते हैं, दैट इज कॉल्ड एज फील। फील याने महसूस करना, जैसे कि सर्दी के दिनों में हम सर्दी महसूस करते हैं, गर्मी महसूस करते हैं। गम दिखाने की चीज़ नहीं है, हम इसको सिर्फ महसूस कर सकते हैं, चाहे खुशी हो या गम हो, हमारे जो एहसासात, फीलिंग्स है, उन्हें हम सिर्फ फील करके दिखा सकते हैं, बताने की चीज थोड़ी है। तो फील की मानी जो है महसूस करना, फील याने भरना, ओके। नेक्स्ट, हियर इज शॉर्ट वॉवेल, यूजिंग शॉर्ट वॉवेल द वर्ड एस एच आई पी, शिप हैज बीन मेड। एस एच आई पी में शॉर्ट वॉवेल का इस्तेमाल किया गया है, जिसके मानी जहाज, शिप याने जहाज, ओके। एस एच ई ई पी, प्यारे बच्चों, शीप के मानी जो है भेड़ के हैं, भेड़, बकरियां वगैरह, बकरी को हम गोट कहते हैं, शीप यानी भेड़। एस एच ई ई पी, शीप, इसको थोड़ी देर लेके खींच के पढ़ा जाता है, तो शॉर्ट वॉवेल को जल्दी से अदा करते हैं, शिप, शीप, शिप यानी जहाज, शीप यानी भेड़।
डिप याने डुबोना, डीआईपी डिप, जल से अदा होता है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज शॉर्ट वॉवेल. डीईपी डीप, डीप यानी गहरा, समंदर वगैरह में पानी की गहराई वगैरह जो होती है उसको डीप वर्ड इस्तेमाल किया जाता है. डीप मीन्स डुबोना, डीप यानी गहराई. सो बिट, बिट यानी थोड़ा सा टुकड़ा. ओके, दिस इज होल वाटरमेलन, ये पूरा सारा सालिम वाटरमेलन है, तरबूज तो इसका एक छोटा सा टुकड़ा, इट इज अ बिट. एंड बीट मीन्स मारना. ओके, बीईटी बीट, इसको खींच के पढ़ा जाता है, जिसके मानी जो है मारने के हैं. बिट यानी थोड़ा सा. डब्ल्यू आई एल एल विल, विल यानी वसीयत करना, जायदाद. विल के और भी माने हैं, विल जो है फ्यूचर टेंस यानी जमाने मुस्तकबिल में जब इस्तेमाल वर्ब के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है तो गा या गी के मानी देता है. फॉर एग्जाम्पल आई विल गो यानी मैं जाऊंगी, तो यहाँ पे जब वो नाउन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं इसको तो वसीयत, प्रॉपर्टी, जायदाद. व्हील, डब्ल्यू एच ई ई एल व्हील यानी पहिया. बोथ, दोनों की आवाज सेम तरह से अदा होती है, लेकिन विल जो है जल्दी पढ़ा जाता है क्योंकि इसका इस्तेमाल शॉर्ट वॉवल करके इसको लिखा गया है, जबकि यहाँ पे लॉन्ग वॉवल का इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इसको व्हील, खींच के पढ़ा जाता है, व्हील यानी पहिया. नेक्स्ट, फुल, भरा हुआ. अ ग्लास फुल ऑफ वाटर, ग्लास जो है पानी से भरा हुआ है, एफ यू एल एल फुल. नेक्स्ट, एफ ओ ओ एल फूल, खींच कर पढ़ा जा रहा है, जिसके मानी बेवकूफ, फूल यानी बेवकूफ, फुल फूल. नेक्स्ट, स्लिप, द लेडीज स्लिप्ड, स्लिपिंग वाइल गोइंग, जब वो जा रही थी तो फिसल गई. स्लिप यानी फिसलना, एस एल ई ई पी स्लीप यानी सो जाना. या आई है जो कि शॉर्ट वॉवल है, यहाँ पे ई ई एड किया गया है जो कि लॉन्ग वॉवल है. रिमेनिंग स्पेलिंग इज सेम, दोनों में एस एल पी इस्तेमाल हुआ है, सिर्फ शॉर्ट और लॉन्ग वॉवल का फर्क है. स्लिप यानी फिसलना, स्लीप मीन्स सो जाना. पुल, पुल मीन्स खींचना. इन अर्लियर क्लास ऑल्सो यू हैव लर्न्ड द वर्ड पुल, पुल यानी खींचना, जैसे कि गधे को आदमी खींच रहा है अपनी तरफ. पी ओ ओ एल पूल यानी पानी का गढ़ा, जैसे कि आप लोग स्विमिंग पूल सभी जानते हैं, सो इट इज कॉल्ड एज पूल, पी ओ ओ एल पूल, पी यू एल एल पुल. ओके डियर चिल्ड्रन, हियर आर सम एग्जाम्पल ऑफ शॉर्ट वॉवेल्स. सी ए टी कैट, वॉवेल इज ए. पी ई एन, द वॉवेल यूज द लेटर इज ई. सो लेट अस लर्न सम एग्जाम्पल्स. सी ए टी कैट, वेरी गुड. बी ए टी बैट. एस ए टी सैट. एफ ए टी फैट. एम ए टी मैट. लाइकवाइज इवन यू कैन सी हियर बाई यूजिंग ई, इन वर्ड्स को ई इस्तेमाल करके बनाया हुआ है, जैसे कि एम ई टी मेट, एन ई टी नेट, पी ई टी पेट, एच ई एन हैन, पी एम ई एन मैन, पी ई एन पेन. सम अदर एग्जाम्पल्स आर ऑल्सो देयर. एस आई टी सिट. एम आई एक्स मिक्स. एस आई एक्स सिक्स. सो यू का इस्तेमाल करके. डी यू सी के डक. देन पी यू पी पप. एन यू टी नट. बी यू एस बस. एम यू डी मड. एस आई एक्स सिक्स. एस ओ बी सॉब. हियर यू कैन सी एच ओ टी हॉट. जी ओ टी गॉट. डी ओ टी डॉट. पी ओ टी पॉट. आर ओ बी रॉब. एन ओ टी नॉट. एम ओ बी मॉब. मैनी एग्जाम्पल्स आर देयर. सो वी कैन सी इन योर टेक्स्ट बुक्स और एल्स न्यूज पेपर्स, एनी अदर चैनल्स, वेर एवर यू सी सच टाइप ऑफ वर्ड्स, प्लीज राउट डाउन दोज वर्ड्स इन योर बुक. जहां भी आप ऐसे छोटे छोटे अल्फाज देखेंगे उन्हें अपने कापी में नोट डाउन कीजिए, जिससे आप अपने जखीरे अल्फाज बढ़ा सकते हैं. सो
ये जो है शॉर्ट वॉवेल्स के एग्जाम्पल्स थे. अब मैं आपको लॉन्ग वॉवेल्स के एग्जाम्पल्स दिखाना चाहूंगी. बी ए के ई बेक. सो ए को जो है खींच कर पढ़ा गया है. एस ओ ए पी सोप. लाइकवाइज हियर ए टी ई एट. जी ए वी ई गेव. एन आई सी ई नाइस. वी कैन सी सम मोर एग्जाम्पल. बी ई ए एन बीन. क्यूब मिंक. ओ ए के ओक. आर ओ ए डी रोड. सी ओ ए टी कोट. एस ओ ए पी सोप. डब्ल्यू आई एन डी विंड. ओके. डी ओ ए एल गोल. डब्ल्यू आई डी ई वाइड. डब्ल्यू ई ई के वीक. हियर यू कैन सी ई ई. बी ई ई एफ बीफ. सीन पीप. डीप मीट. नीड वीड. सो मैनी वर्ड्स आर देयर. यू कैन सी दिस टाइप ऑफ वर्ड्स. इफ यू सी एनीवेयर प्लीज रीड नोट डाउन एंड रिमेंबर दोज वर्ड्स. ओके डियर चिल्ड्रन, ऑन पेज नंबर 6 देयर इज एन एक्सरसाइज इन योर टेक्स्ट बुक. हियर आर 4 पिक्चर्स. सो वी हैव टू आइडेंटिफाई द वर्ड्स विथ लॉन्ग वॉवेल्स एंड शॉर्ट वॉवेल्स एंड पुट देम इन द 2 बॉक्सेस प्रोवाइडेड. ये जो अल्फाज है लॉन्ग वॉवेल्स के लिए यूज होते हैं या इनमें शॉर्ट वॉवेल यूज होते हैं, हम पहचान कर इन्हें 2 बॉक्सेस में भरना है. कैन यू टेल मी. दिस पिक्चर इज ऑफ रूम. गुड. नेक्स्ट इज ट्री. ब्रूम. शूज. रिपीट वंस अगेन. रूम ट्री ब्रूम एंड शूज. सो हियर सी द आंसर्स. ओके. आर ओ ओ एम रूम. ओके. वी हैव टू पुट ओ ओ दैट इज रूम. वी शुड राइट इज इन लॉन्ग वॉवेल. इज इट शॉर्ट और लॉन्ग? वेरी गुड. इट इज लॉन्ग वॉवेल. दैट्स वाई वी पुट इट इन द बॉक्स ऑफ लॉन्ग वॉवेल. दैट इज स्टूल. ओके. द स्टूल इज देयर इन द पिक्चर. और एल्स वी कैन टेल रूम पिक्चर. यू कैन यूज एनी वर्ड. हियर आई हैव टुक द स्टूल फ्रॉम द पिक्चर. एस टी ओ ओ एल स्टूल. नेक्स्ट इज ट्री. हियर इज ट्री. टी आर ई ई ट्री. नेक्स्ट इज ब्रूम. बी आर ओ ओ एम ब्रूम. अनदर वन इज शूज. वाइल वी यूज ओ ई, हालांकि यहाँ पे ओ ही लिखा हुआ है, फिर भी हम उसको खींच कर नहीं बल्कि शॉर्ट मेथड पढ़ेंगे. शूज. ओके. जल्दी से पढ़ रहे. दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज शॉर्ट वॉवेल. बी ई डी बेड. एस एच ओ ई एस शूज. एंड द लॉन्ग वॉवेल्स आर ओ ओ ई ई देन अगेन ओ ओ. स्टूल ट्री एंड ब्रूम. देर इज अ स्टूल इन दिस पिक्चर. नेक्स्ट वन मोर एक्सरसाइज इज देयर इन योर बुक. दैट इज पिक आउट द सूटेबल वर्ड्स फ्रॉम ब्रैकेट्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स. द सूटेबल वर्ड्स आर देयर इन द ब्रैकेट्स. बोथ आर देयर. देयर इज ऑल्सो अ शॉर्ट वॉवेल एंड ऑल्सो लॉन्ग वॉवेल. सो वी हैव टू पुट वेदर देयर शुड बी लॉन्ग वॉवेल, वेदर देयर शुड बी शॉर्ट वॉवेल. जहां पे लॉन्ग वॉवेल आना चाहिए वहां पे उसको फिल करना है, और जहां पे शॉर्ट वॉवेल आना है उसको फिल करना है. लेट्स रीड दिस सेंटेंसेस. मदर वॉन्ट श्याम नॉट टू डैश ऑन द ड्राइवर्स डैश. श्याम की माँ ने उसको वॉर्न किया कि वो डैश की सीट पर डैश यानी ना बैठे. अब हमें आपको समझ कर लिखना है कि सीट याने बैठना, सीट याने बैठने की जगह. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड एंड फिल दीज वर्ड्स. द नेक्स्ट इज आई सॉ अ ह्यूज डैश विथ अ फ्लॉक ऑफ डैश सेलिंग टू श्रीलंका. मैंने एक बड़ा डैश देखा जो कि डैश के झुंड से भरा हुआ श्रीलंका जा रहा था. शिप एंड शीप. ओके. देन नेक्स्ट अ डैश
feels that this world is dash of fools. एक डैश समझता है कि ये दुनिया डैश से भरी पड़ी है. देन फोर्थ वन, ग्रैंडमा ब्रोक हर डैश व्हेन शी फेल डाउन ऑन द डैश ऑफ स्टोन. ग्रैंडमा ने अपना पीछे जो है उनके पीछे मार पड़ी, जिसकी वजह से वो पत्थर के ऊपर गिरकर उन्हें चोट लगी. बाय शूज दैट डैश योर डैश, ऐसे शूज खरीदो जो आपके डैश को डैश होते हैं. चलिए आपको आंसर्स में समझाती हूँ. डियर चिल्ड्रन, लेट्स सी द आंसर ऑफ प्रीवियस एक्सरसाइज. मदर वॉन्ट श्याम नॉट टू सिट ऑन द ड्राइवर्स सीट. श्याम की माँ ने श्याम को वॉर्न किया कि वो ड्राइवर की सीट पर ना बैठे. ओके, नेक्स्ट नंबर टू, आई सॉ अ ह्यूज शिप. मैंने एक बहुत बड़ा जहाज देखा जो कि विथ अ फ्लॉक ऑफ शीप सेलिंग टू श्रीलंका, जो भेड़ के झुंड से भरा हुआ था. कहाँ पे जा रहा था? श्रीलंका. ओके, शिप यानी जहाज, शीप यानी भेड़, जो कि आपने पहले ही देखा है, माने सुने हैं. अ फूल फील्स दैट दिस वर्ल्ड इज फुल ऑफ फूल्स. एक बेवकूफ समझता है कि ये दुनिया बेवकूफों से भरी हुई है. सो फुल यानी भरा हुआ, फूल मीन्स बेवकूफ. नेक्स्ट, ग्रैंडमा ब्रोक हर हिप्स व्हेन शी फेल डाउन ऑन द हीप ऑफ स्टोन. ग्रैंडमा का जो है पीछे उनको मार पड़ने की वजह से ब्रोक हर हिप्स, उनकी जो है हड्डी टूट गई. कहां पे? हीप ऑफ द स्टोन, पत्थर की नोक की वजह से. नेक्स्ट, बाय शूज दैट फिट योर फीट. ऐसे शूज खरीदो जो तुम्हारे पैरों को फिट होते हो. नाउ रीड द अबोव सेंटेंसेस. ओके, मदर वॉन्ट श्याम नॉट टू सिट ऑन द ड्राइवर्स सीट. आई सॉ अ ह्यूज शिप विथ अ फ्लॉक ऑफ शीप सेलिंग टू श्रीलंका. अ फूल फील्स दैट दिस वर्ल्ड इज फुल ऑफ फूल्स. ग्रैंडमा ब्रोक हर हिप्स when she fell down on the heap of stone. Then buy shoes that fit your feet. Dear children, this exercise is there in your textbook. इसको आप अपनी notebook में अच्छी तरह से लिखें और इन अल्फाज के मानी याद रखें. Let's move to the homework. Your today's homework is list out pair of any five words using short vowels and लॉन्ग वॉवेल्स. आपको पांच जोड़ियां बनाने हैं जिसमें शॉर्ट वॉवेल और लॉन्ग वॉवेल दोनों इस्तेमाल हों. सो इट वॉज नाइस टीचिंग यू. थैंक यू. माई सेल्फ ताहिरा सैयद, वर्किंग इन गवर्नमेंट उर्दू HPS डपनूर. थैंक यू वन एंड ऑल.